रहीम अस्सलाम वालेकुम दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं तहरीक लबैग पाकिस्तान को कल कलआदम करार दे दिया गया था तो उसके बाद जब साद रिजी को गिरफ़्तार किया गया तो उसमें पाकिस्तान में काफ़ी ज़्यादा हंगामे वगैरह हुए हैं तो, तो उसकी वजह से हमारे काफ़ी ज़्यादा कराम ने भी इस चीज़ की मजम्मत की है के हाफिज साद रिजवी को क्यों गिरफ़्तार किया गया है तो इसके हवाले से नमोस रसालत के हवाले से तमाम अमल कराम ने काफ़ी ज़्यादा यानी कि इसमें भरपूर शिरकत की है तो इस हवाले से उन्होंने काफ़ी ज़्यादा बयान भी अपने दिए हैं उनके जो बयान थे तो हमारे हमें ऐसा लगता है कि हम भी पाकिस्तान की जो अवाम हैं बड़ी गलती कर रहे हैं कि जो हमारे हुक्मरान हैं वो इस किस्म के बैठे हुए हैं कि उन्हें कोई शर्म नहीं आती तो इसी हवाले से हमारे एक एकमाब रज़ा मुस्तफ़ाई साहब ने बड़ा अच्छा बयान दिया है जो कि उसने शेख रशीद के हवाले से बयान दिया था उसके बारे में बड़ा उसने जो बयान दिया है हमें भी उस हवाले से बड़ा अब अफसोस हो रहा है कि हमारा वज़ी दाखला जो है वो इस किस्म का बंदा है जिसको किसी भी किस्म की बात करने से कोई फ़र्क नहीं पड़ता तो जिस तरह से उन्हें यहाँ पर बिठाया गया है तो उसका जो एक टीवी चैनल पर एक प्रोग्राम था तो उस प्रोग्राम में उससे पूछा गया कि आप जो हैं शादी क्यों नहीं करते हैं तो इस पर हमारे साकिब रज़ा मुस्तफाई साहब ने बड़ा अच्छा बयान दिया है उनका कहना है कि उनसे जब ये पूछा गया तो उसने जो जवाब दिया तो पाकिस्तान की आवाम को शर्म से डूब मरना चाहिए था और उसको ये वजारत नहीं देनी चाहिए थी क्योंकि अब मेरे ख्याल में भी यही आ रहा है कि जब मैंने मौलाना साकब रज़ा मुस्तफ़ाई साहब को सुना तो उसने हमारे ज़मीर को झंझोड़ कर रख दिया क्योंकि उसने सवाल के जवाब में ऐसा जवाब दिया कि जिसमें हम उसको सुनना गवारा भी नहीं करते लेकिन उसने एक टीवी चैनल पर इस तरह का जवाब दिया मुझे तो यानी कि अब इस चीज़ पर हैरत हो रही है क्योंकि मैंने पहले ये बयान नहीं सुना था तो उस वक्त जो एंकर जो है ये सवाल जिसने किया है तो उस वक्त उस एंकर को वहाँ से उठ जाना चाहिए था और उसका इंटरव्यू जो है उसी वक्त रोक देना चाहिए था उसने जो जवाब दिया वो ना तो सुनने के काबिल था और ना ही उसका जवाब ऐसा था कि पूरी आवाम को वो सुनाया जाए तो इस हवाले साकिब रज़ा मुस्तफ़ाई साहब ने बड़े प्यार से उसको बयान किया उसने कहा कि एक ऐसा शख्स जिसको कोई भी इज्जत का ख़्याल नहीं है उसने जो जवाब दिया मैं भी आपको वही जवाब दोहराता चलूँ लेकिन मेरा दिल नहीं कर रहा था कि मैं ऐसे जवाब को दोहराऊं लेकिन साकेब रज़ा मुस्तफ़ाई साहब की वजह से मैं उस सवाल को और उसके जवाब को दोहरा रहा हूँ तो एक टीवी एंकर ने एक सवाल किया कि हाँ भाई आप शादी क्यों नहीं करते हैं तो उसने जो जवाब दिया उसने कहा जब बाजार से ताज़ा दूध मिल जाए तो घर में भैंस पालने की ज़रूरत नहीं है अब मैं इसकी तफसील में नहीं जाना चाहता लेकिन अब अगर हम अपने ज़मीर को यहाँ पर झंझोड़ कर देखें तो उसने बड़ी ही ग़लत बात की है जिसमें हम इसको यहाँ पर अब ऐसी पोस्ट पर बिठा दिया है जिसमें हमारी पूरे पाकिस्तान की कौम उसको ये पोस्ट देना नहीं चाहती ये इमरान ख़ान का भी हक़ था कि उसको इस पोस्ट पे ना बिठाते क्योंकि उसने जो बात की है वो काफ़ी ज़्यादा शर्मनाक बात है इसी हवाले से मैंने सोचा कि आप दोस्तों तक भी ये मैं न्यूज़ दोबारा पहुंचा दूं कि उसके जो हालात हैं उसने जो बयान किया है वो बड़ा ही शर्मनाक था अल्लाह ताला हमें इन तमाम फसादात से बचाए आमीन आमीन अल्लाह हाफिज अपना ख्याल रखेगा